हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी गाइज। सबसे पहले सब भाइयों को दिल से राम राम। गाइज मैं जेपी नजरगढ़ दिल्ली से। ये है स्प्लेंडर स्मार्ट, सबको पता है। हीरो का सबसे ख़राब इंजन आया था इसमें। अरे हीरो ने कुछ ही दिन 16 में आया था, अरे ये मैं 18-19 में बंद भी कर दिया। सेमी वर्टिकल इंजन। अब मैं गाड़ी स्टार्ट करके देखता हूँ। ये काफ़ी कस्टमर पर काफ़ी परेशान हो गया है। सलत नहीं हो रही है। ये देखो वाइट स्मोक है, खानदानी आवाज़ आ रही है। तो इस हीरो के जो इंजन है, इसको कैसे हम नए इंजन में कन्वर्ट करें वो दिखाऊंगा आज आपको। बाकी मेरी ऑलरेडी वीडियो है, लेकिन इस बाइक में कस्टमर इतना परेशान हो रखा है, बहुत पैसे लगा चुका है। कंपनी में इंजन करवाया, इंजन करवाने के बाद चलिए 15 से 20 किलोमीटर अराउंड चलिए। उसके बाद क्रैंक के बेरिंग टूट गए, मतलब बुरा हाल हो रखा है। तो आपने क्या ध्यान दोगे, जो इनके इंजन जो थोड़ी लाइफ अच्छी हो जाए। ऐसी बात नहीं चलेगा इंजन, अगर थोड़ा अच्छा काम कराओगे तो, पार्ट जेन्युइन डलाओगे तो, क्रैंक ओरिजिनल कराओगे तो, ठीक है। तो फटाफट मैं इसको वॉश कराता हूँ। पहले वॉश करा के फिर नीचे लेंगे और खुलवा के दिखाऊंगा क्या क्या इसमें हम काम करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसे हमने इसको स्प्लेंडर स्मार्ट को खुलवाया और मैंने चेक किया, इसमें जो साउंड का प्रॉब्लम थी वो है इसमें टाइमिंग चेन का सोल्यूशन, टाइमिंग चेन का फॉल्ट था। हीरो का जो इंजन है, इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है जो टाइमिंग चेन का। आई स्मार्ट का जो वर्टिकल इंजन है, सेमी वर्टिकल इंजन है ये। तो हम इसमें क्या करने जा रहे हैं, कस्टमर ने मेरे से पूरा बोल दिया था, हमने इसमें सिलेंडर किट इंस्टॉल करे हैं जो 2018-19 मॉडल में आती है, उस वाली। कौन सी सिलेंडर किट है, पार्ट नंबर देख लो आप। तो ये पार्ट नंबर है, सिलेंडर किट ये इंस्टॉल करेंगे। तो इसमें जो सुपर स्प्लेंडर की है टेंशनर वो इंस्टॉल होगा। इसमें 2 पैड लगेंगे, मतलब जो आपका हाइड्रोलिक वाला सिस्टम है वो हट जाएगा, और इसमें सुपर स्प्लेंडर वाला जो टाइमिंग चेन का सिस्टम है वो आ जाएगा इसमें। और जो टाइमिंग चेन की जो प्रॉब्लम है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी आपकी। बाकी मैंने इसमें कैसे वर्क करना है, मतलब ये कैसे जुगाड़ करना है इसका, वो मैं बता देता हूँ। ये बात हल्का फुल्का, बाकी उसके ऊपर मेरी ऑलरेडी एक वीडियो है, वो भी डाल दूँगा, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा गाइड कर देता हूँ। ये गाइड इसके गाइड है, ये गाइड एक 25 रुपये का आता है, 75-80 रुपये का, 100 रुपये के राउंड होते हैं। ये लगेगा, ये 2 सिस्टम लगेंगे। टाइमिंग चेन लगेगी इसमें हीरो की, ये टाइमिंग चेन हीरो की डालनी है। DID में इसमें वो नहीं करता, क्योंकि DID थोड़ी छोटी चेन होती है, तो आपने इसमें हीरो की ही इंस्टॉल करनी है रही। और उसमें आपने सुपर स्प्लेंडर का जो मैं बता रहा था आपको टेंशनर, वो कैसे इंस्टॉल होगा उसका पहले मैं सिलेंडर किट दिखा देता हूँ आपको। इसमें किस तरह की सिलेंडर किट होती है और उसमें इसमें क्या फ़र्क है। ये इसके अंदर गैस किट है, दोनों ऐड और सिलेंडर की। दोस्तों ये नया वाला है, ये पुराने वाला है। इसमें क्या फ़र्क है, ये देखो, इसमें होल है, और ये सुपर स्प्लेंडर टाइप में इसमें होल लगा हुआ है। इसमें जो टेंशनर लगेगा ऊपर टाइमिंग चेन का, वो सुपर स्प्लेंडर का लगेगा। तो हमारा जो हाइड्रोलिक सिस्टम जो स्प्लेंडर में आता है, तो इसमें भी आई स्मार्ट में हाइड्रोलिक आया था, जो कि हीरो में ये कामयाब नहीं हुआ है। बाद में कंपनी ने कन्वर्ट करके ऐसा कर दिया। तो आप ये हटा के, ये हमने इंस्टॉल नहीं करना है। अगर आप पूरा इंजन ओवरऑल करा रहे हो तो कोशिश करना आपने ये इंस्टॉल कराना है। इस सिलेंडर के साथ इंस्टॉल कराओगे तो आपकी जो टाइमिंग चेन का सोल्यूशन है, जो प्रॉब्लम है, जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको साउंड सुनाया था, वो आपकी जो प्रॉब्लम है वो जड़ से सॉर्ट आउट हो जाएगी, ठीक है। और दूसरा, ये इंस्टॉल कैसे होगा, थोड़ा जुगाड़ करना पड़ता है। उसके लिए आपने क्या करना है, जो इसका पत्ती का बोल्ट होता है, ये बोल्ट है जो अपने टेंशनर पत्ती का बोल्ट होता है, उस बोल्ट का ऊपर की कैप काट लेनी है। जो यहाँ पर पत्ती लगी होती है, बोल्ट वो यूज करना है, पत्ती हटा देनी है, पुसरोट हटा देनी है, नीचे ओनली बोल्ट लगा देना है। यहाँ पर ये बोल्ट लगा देना वापसी, और इस बोल्ट की कैप काट के इसमें ऐसे खाँचा दे देना है। इसके नीचे ये 4 वास्तर लगानी है, एल्यूमिनियम लगा दो, लोहे के लगा दो, खाली इस फेस के बराबर में लाने के लिए। तो ये ऐसे लगाना है। जो आपकी जो प्रॉब्लम है टाइमिंग चेन की, वो जड़ से समाप्त हो जाएगी। ये बोल्ट टाइट हो गया। अब इसमें जो टेंशनर है, ये टेंशनर कैसे लगेगा, ये देखो, ये ऐसे लगेगा।
ये ऐसे काम करेगा, प्रॉपर वर्क करेगा, ठीक है। और जो छोटे वाला होता है वो सिलेंडर में ही फंसता है। तो आई स्मार्ट वाले हैं जो भी है, ये छोटे वाला जो होता है ये होता है, ये सिलेंडर में ही फंसता है, ये इसमें ही, ये ऐसे ही लग जाता है, ये इसमें लग गया क्योंकि छोटा साइज़ होता है, ये यहीं पर लग जाता है इस तरह से। तो ये जो टाइमिंग चेन का प्रॉब्लम है, तो गाइस जो ये अपनी जो प्रॉब्लम है टाइमिंग चेन वाली समस्या है, ये जड़ से समाप्त हो जाएगी। और मैं इसमें क्या करवा रहा हूँ और कितना एस्टिमेट आ रहा है इस इंजन में वो बता देता हूँ। मैंने इसमें क्रैंक करवाई है। क्रैंक कभी भी कराते हो, स्प्लेंडर है, आई स्मार्ट है, कोई भी बाइक की कराते हो तो आपने दोनों मैन बेरिंग चेंज करवाने हैं। और ये जो है कनेक्ट रोड है ये चेंज करानी है, ये चीज़ का ध्यान देना है। ये क्रैंक करवाई है मैंने। गियर बॉक्स में इसमें जो हमारा है ये आपने चेक कराने हैं, गियर फोर्क ये परफेक्ट इसके कटे नहीं हुए हैं। ये इंजन टू इंजन वो होती है, कई जगह कटे मिलते हैं तो थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है, बाकी इसके परफेक्ट हैं। एक इसके जो गियर है ये गियर चेक करने हैं, दूसरा तो नहीं कट रहा है, कोई सा कट तो नहीं रहा है। इसके हल्के फुल्के दाग हैं तो आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। आवाज़ कम बढ़ने के चांस होते हैं, बस न्यू है आपके ये चीज़ का ध्यान है, गियर जो फोर्क है ना वो ना कटे हों, नहीं तो कई बार हमारा जो गियर है वो फेंकने की समस्या, थर्ड गियर जैसा ज़्यादा फेंकता है हीरो की बाइकों में, तो आपने ये ध्यान देना है। बाकी सारे बेरिंग चेक करने हैं, ये जितने भी बेरिंग है ये पूरे चेक करने हैं। ऑयलिंग कर काम जो हो ना वो सफाई से कराओगे ना तो हमारे जो ये प्रॉब्लम है बिल्कुल आएगी नहीं है, ठीक है गाइज। और जो सिलेंडर में रिप्लेस कराओ ना, इसके बाद कभी भी आने वाले टाइम में कभी इंजन होगा तो हम इसी में पिस्टन बोर करा सकते हैं, तो एक बार कराना पड़ेगा। और जो सिलेंडर किट की MRP बताइए वो 2995 रुपये MRP है। और रही इसमें जो क्या कहते हैं कितना खर्चा आता है, वो एस्टिमेट अराउंड है 10,000 के आसपास, क्योंकि इसमें सिलेंडर किट 3,000 की होगी, बाकी लेबर है, काफ़ी काम होने वाला है, तो 9 से 10,000 के अराउंड खर्चा आता है। ये इंजन टू इंजन होता है, किसी में कम भी हो सकता है, किसी में ज़्यादा भी हो सकता है। अगर ज़्यादा पार्ट केम सापट है वो चेक करते हैं, जैसे हेड में हमने काम किया, हेड की केम सापट है, ये केम सापट है, इसकी बेरिंग अच्छी तरह से चेक करनी है आपने, कोई प्ले तो नहीं है, इसकी परफेक्ट है, ये नहीं है आपने रिप्लेस ही करनी है। हाँ चेक कर लो, अगर आपको लग रहा है प्ले ज़्यादा हो रखी तो बदलवा दो, ठीक है गाइज। और ये जैसे रोकर हैं ये चेक कर लो, इसके परफेक्ट हैं। तो गाइज अगर इस तरह से हम इंजन का काम करवाते हैं तो इंजन की तो लाइफ तो मिलेगी और आपका जो इंजन है वो स्मूथ हो जाएगा, इंजन ऑयल ओरिजिनल डलवाते हो तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।